दोस्तों, इस लड़के ने YouTube पर एक वीडियो देखा था जिसमें अंडा उबालने वाला कमाल का गैजेट को दिखाया जाता है। इस लड़के के पास अंडा उबालने के लिए ना तो गैस था ना ही स्टोव, इसलिए इस गैजेट को ऑर्डर कर इस अंडे को उबालने के लिए कोशिश करने लगता है। क्या इस कमाल के गैजेट से हमारा अंडा उबल पाएगा या फिर नहीं? तो यार, वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है, इसलिए इस वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी मत करना। तो आप फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो यार। नई चीज करने के लिए पैसा लगता है, मेहनत लगती है, आप लोगों का प्यार लगता है, और आप लोगों का प्यार जाहिर करने का एक ही तरीका है, इस वीडियो को लाइक करना। इस वीडियो को लाइक कर दो और फटाफट से 50 मिलियन करते हैं यार। अब छोटी मोटी रिस्क नहीं खेलेंगे। जब 3 घंटे के बाद इस गैजेट से अंडे को निकाल कर चेक किया तो ये अंडा तो अच्छे से पका हुआ था और खाने में भी टेस्टी था। वैसे यार, आप वेजिटेरियन हैं या फिर नॉन वेजिटेरियन?